वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। अगेन आई एम वेरी हैप्पी टू मीट यू ऑल इन योर दिस 8th एंड फाइनल सेमिस्टर, वेर इन आई एम लकी टू टीच यू दिस इरिगेशन इंजीनियरिंग सब्जेक्ट। एज यू ऑल नो दैट वी बीइंग सिविल इंजीनियर we have to work as an irrigation engineer in the form of constructing the dams across the river, in the form of constructing the canals, the sub canals, the distributaries, etc. That we'll be learning later on, one by one. Means bigger canal, smaller canal, last canal is the canal which supplies the water to the field, agriculture field, as you can see in this slide. So irrigation engineer ultimately means a person or a civil engineer who supplies water for the agriculture purpose into the fields. So from the river or from dam to the field, whatever structures or the constructions are there, that are to be carried out by the successful irrigation engineer. And as this is one of the department, either from the state level, that is from your state, maybe Maharashtra state, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, some of our friends are from Jammu and Kashmir, so from their state, so irrigation work is everywhere going on. So there the engineers are appointed. So from your job point of view, as well as from your MPSC and UPSC point of view, learning of this irrigation engineering is very important. Okay, as I tell you, no, not this is a, you can say, a bread and butter subject of the civil engineer, like the concrete technology, like the surveying and leveling, like the estimating costing. All other than many subjects are there, structural designs, etc. But this is very important subject. The scope of this subject is very large. Friends, the question paper pattern is as per your CBS. As you all know, 12 questions, or out of which you have to solve 6 questions. Just at this juncture, I wanted to bring to your notice that this subject is 50 to 60% numerical and 50 to 60% theoretical. तो इसमें न्यूमेरिकल भी है, यूनिट 1 से लेके तो यूनिट 6 तक के, और इसमें थियोरी भी काफी है. इसके जो रिकमेंडेड बुक्स है वो है इरिगेशन इंजीनियरिंग एंड हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर बाय संतोष कुमार गर्ग, एस के गर्ग, इनकी काफी अच्छी बुक है. ऐसे ही एक स्ट्रक्चर, एक बुक है एस आर सहस्त्र बुद्धे करके, तीसरी बुक है बी सी पुनमिया की, ये भी का बहुत अच्छी बुक है. यू कैन रेफर एनी ऑफ अबो थ्री बुक्स, बट बी सी पुनमिया इज द बेस्ट, ऑल्सो संतोष कुमार गर्ग इज बेस्ट. देन देयर आर सम अदर बुक्स ऑल्सो, लाइक इरीगेशन इंजीनियरिंग एंड हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर बाय अरोरा, बसाक, शर्मा, आसवा एंड मूर्ति. ओके, दीज आर ऑल रेफरेंस बुक. Out of the first three books, that is the Garg, Sahasrabuddhe, or the Punmiya, you can refer any book. So let us today understand the importance and the details of all the units, unit 1 to unit 6. And from tomorrow, we will start our unit number 1. As I have told you, jaise maine aapko abhi bataya, ki irrigation engineer, यानी ये अल्टीमेटली जो खेतों में पानी देता है, द पर्सन हु सप्लाइज वाटर टू द प्लांट्स इन द फार्म, इन द एग्रीकल्चर, दैट पर्सन इज द इरिगेशन इंजीनियर. सो ही हैज टू सप्लाई द वाटर टू द प्लांट्स, टू द एग्रीकल्चर. सो देयरफॉर ही मस्ट नो दैट हाउ मच वाटर इज रिक्वायर्ड फॉर द प्लांट्स, फॉर द इरिगेशन पर्पस. तो ऐसा पहला यूनिट जो है हमारा, ये इसका, इसमें इन शॉर्ट ये है कि इट इज जनरल नॉलेज ऑफ द इरिगेशन इंजीनियरिंग.
एंड वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ द क्रॉप, और क्रॉप वाटर रिक्वायरमेंट करके उसको बोलते हैं। ठीक है, क्यू के कैसा है, जैसे हम एकादे ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई स्कीम बनाते हैं, आपने जैसे ये एनवायरमेंट इंजीनियरिंग वन में पढ़ा, तो उसमें कैसा है कि वो शहर को, वो सिटी को, विलेज को, टाउन को ड्रिंकिंग वाटर कितना लगता है अगले 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल, दैट डिपेंड्स ऑन दी वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ द इंडिविजुअल, जो लगभग WHO ने 150 लीटर्स पर कैपिटा पर डे वो फिक्स कर दिया है, और दूसरा है ने वो शहर की पॉपुलेशन आज की कितनी है और 10 साल, 20 साल, 30 साल बाद कितनी होने वाली है। तो उस हिसाब से हमें इरिगेशन, जब खेतों को पानी देना है, तो वी मस्ट हैव दिस नॉलेज ऑफ व्हाट इज रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर ऑफ द क्रॉप्स, एज वेल एज देन हाउ मच वाटर इज रिक्वायर्ड टू बी स्टोर्ड इन द डैम्स, एज वेल एज वाटर इज सप्लाइड थ्रू द कैनाल्स। सो दिस इज द सिलेबस ऑफ यूनिट नंबर वन, दैट नेसेसिटी एंड इम्पोर्टेंस ऑफ इरीगेशन इंजीनियरिंग, बेनिफिट्स ऑफ द एंड वेरियस टाइप्स ऑफ द इरीगेशन, इरीगेशन मेथड्स एंड द वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ द क्रॉप्स। देर आर वेरियस मेथड्स दैट वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड एंड ऑन विच देर आर लॉट ऑफ द न्यूमेरिकल्स आर देर विच आर आस्क्ड इन टू द एग्जाम। फ्रेंड्स, यू ऑल नो ये इरीगेशन इंजीनियरिंग या इरीगेशन कोई नई बात आई नहीं, हमारे पुख्तों से, हमारे जो पहले से जो हमारे पेरेंट्स है, उनके पेरेंट्स है, हमारे पूरे हजारों सालों से ये इरिगेशन इंजीनियरिंग चालू है, खेतों को पानी देना और अनाज प्रोड्यूस करना, अनाज उगाना, ये हमारी पीढ़ी जात हमारा काम है। ये तो इरिगेशन इज नथिंग बट, क्योंकि हमें मालूम है कि ये एग्रीकल्चर के लिए पानी जरूरी है, और पानी कहाँ से मिलता है खेतों को, एक तो वो रेन प्रेसिपिटेशन या रेनफॉल से मिलता है नेचुरल, या हम वी सप्लाई द वाटर आर्टिफिशियली टू द प्लांट्स, सो दैट सप्लाई ऑफ द वाटर आर्टिफिशियली विद द हेल्प ऑफ द रिवर, विद द हेल्प ऑफ द वेल, विद द हेल्प ऑफ द डैम, विद द हेल्प ऑफ द कैनाल्स एक्सेट्रा इज नथिंग बट द इरीगेशन। सो इरीगेशन इज द प्रोसेस ऑफ आर्टिफिशियली सप्लाइंग वाटर टू द सॉइल फॉर रेजिंग द क्रॉप्स। ठीक है, हम जो जो पढ़ते जा रहे हैं अभी, ये तो हम फिर से कल से डिटेल में भी पढ़ेंगे, लेकिन इसके बारे में एग्जाम में भी कुछ ऐसे डेफिनेशन आते हैं कि व्हाट इज इरिगेशन इंजीनियरिंग। तो यानी पहला हमने समझ लिया कि इरिगेशन इंजीनियरिंग इज नथिंग बट द आर्टिफिशियल मेथड ऑफ सप्लाई ऑफ वाटर फॉर द एग्रीकल्चर पर्पज, फॉर इंक्रीजिंग द क्रॉप्स, फॉर इंक्रीजिंग द क्रॉप यील्ड, यील्ड यानी उसमें का प्रोडक्शन, क्रॉप प्रोडक्शन, है ना। ये आपको स्लाइड में बाकी बाजू के फोटोग्राफ में दिख ही रहा होगा। सो एज वेल एट इट इज द साइंस ऑफ प्लानिंग एंड डिजाइनिंग, इसके साथ में ये इंजीनियरिंग है। तो ये सिर्फ खेतों को पानी देना, साथ में क्या है कि इट इज द साइंस ऑफ और इंजीनियरिंग ऑफ प्लानिंग एंड डिजाइनिंग एन एफिशियंट लो कॉस्ट इकोनॉमिक इरीगेशन सिस्टम टू फिट नेचुरल कंडीशंस। यानी ये जो हमें खेतों को पानी देना है, जैसे कि ये फोटोग्राफ में आपको दिख रहा है कि डैम बनाना है, कि राइट साइड में कैनाल दिख रहा है, तो ये हेलो हमें सर, हाँ बोलो बोलो आप, हेलो, सर प्रेजेंटेशन मोनी करे फर्स्ट पेज पे है सर अभी। फर्स्ट पेज पे ही है क्या? अच्छा, यस सर। यस सर अभी हो गया सर। अच्छा एक मिनट है, फिर से मैं करता हूँ, एक बार मुझे कंफर्म कीजिए प्रेजेंटेशन हो रहा है या नहीं। अच्छा अभी मूव हो रहा है क्या? सर यूनिट 1 दिखा रहा है, CBSE सर सिलेबस दिखा रहा है इस पे। नहीं, यानी पहला ही दिख रहा है स्लाइड। नहीं सर दूसरा स्लाइड है। अच्छा ये दिख रहा है अभी, तीसरा, इरिगेशन द प्रोसेस ऑफ आर्टिफिशियली सप्लाइंग वाटर। नो सर खाली अभी सर ये दिख रहा है सर, यूनिट 1 सिलेबस खाली दिख रहा है सर, 5th पेज पे आपने क्लिक किया है सर। अच्छा और कुछ आगे में जा रहा है? कुछ भी नहीं सर। ठीक है, फिर मैं ये एनलार्ज नहीं करता हूँ, और आपको अभी जो आया सर।
कैनल हाँ पर नेटवर्क सर अभी आया सर। अच्छा अभी दिख रहा है। यस सर अभी मूव हो रहा है सर। हाँ यस, यानी सिर्फ आपको ही तकलीफ हो रही है कि सबको एक बार कंफर्म कीजिए। ठीक है ठीक है, अभी तो अपन चालू करते, कोई प्रॉब्लम नहीं। सो अभी दूसरी स्लाइड दिख, तीसरी दिख रही है ना, थर्ड स्लाइड या सिक्स्थ नो सर, वन? सिक्स हाँ सिक्स सिक्स्थ वन, वन सर सिक्स दिख सिक्स रही। सिक्स वन। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो सिक्स्थ वन स्लाइड में आपको इरिगेशन इज द प्रोसेस ऑफ आर्टिफिशियली सप्लाइंग वाटर टू सॉइल फॉर रेजिंग द क्रॉप्स, ये आपको शायद दिख रहा है और मैंने ये आपको समझा भी दिया कि व्हाट इज इरिगेशन इंजीनियरिंग। ठीक है, अभी नेक्स्ट स्लाइड भी आपको दिख रही होगी कि इट इज द साइंस ऑफ प्लानिंग एंड डिजाइनिंग, मतलब इट इज नॉट ओनली सप्लाइंग वाटर फॉर द एग्रीकल्चर पर्पज बट इट इज ऑल्सो ए साइंस और इंजीनियरिंग ऑफ प्लानिंग एंड डिजाइनिंग एन एफिशियंट लो कॉस्ट इकोनॉमिक इरीगेशन सिस्टम। इरीगेशन सिस्टम में क्या आ गया अभी, उसमें ये डैम भी आ गया, उसमें कैनाल भी आ गया, उसमें सब कैनाल भी आ गए, माइनर्स भी आ गए, और फील्ड चैनल करके बोलते हैं खेतों को जो पानी देता है वो। सो दिस इज दी साइंस एंड इंजीनियरिंग ऑफ कंस्ट्रक्टिंग द डैम्स द कैनाल्स बाय कंट्रोलिंग एंड हार्नेसिंग द वेरियस नेचुरल रिसोर्सेस ऑफ वाटर विद द कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स एंड रिजर्वायर्स कैनाल्स एंड हेडवर्क्स। एक एक समझते जाते हैं हम, हेडवर्क यानी क्या है। मुझे ऐसा लग रहा है कि स्लाइड आपको दिख रही है, अभी दिख रही है ना सोहेल, यस सर, स्लाइड मूव हो रही है सर। स्लाइड मूव हो रही है, वेरी गुड। अभी नेक्स्ट स्लाइड में ऐसे ही मैंने कैनाल नेटवर्क बताया है कि जिसमें मेन ये जैसे हेड रेगुलेटर है, कहीं तो भी आपको दिख रहा होगा एरो शायद, तो वो हेड रेगुलेटर यानी डैम से जो पानी निकलता है इसको मेन कैनाल करके बोलते हैं, इसमें से छोटे कैनाल निकलते हैं उसको ब्रांच कैनाल बोलते हैं, ब्रांच कैनाल में से जो छोटा कैनाल निकलता है उसको डिस्ट्रीब्यूटरी करके बोलते हैं, मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, उसमें से और एक छोटा कैनाल निकलता है माइनर निकलता है, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी बोलते हैं, और उसमें से जो खेतों को पानी देता है उसको फील्ड चैनल करके बोलते हैं, है ना। धीरे धीरे समझते जाएंगे हम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कैनाल नेटवर्क ऐसा रहता है। अब नेक्स्ट स्लाइड में आपको एक डैम दिख रहा होगा। सो देयरफॉर इन इरिगेशन इंजीनियरिंग इट इंक्लूड्स द स्टडी एंड डिजाइन ऑफ वर्क्स इन कनेक्शन विथ रिवर कंट्रोल, ड्रेनेज एंड वाटर लॉक्ड एरिया एंड जनरेशन ऑफ द हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर ऑल्सो। तो इरी कितना बड़ा स्कोप है इसमें, आप देखिए कि इरीगेशन इंजीनियरिंग एंड इज नॉट ओनली लिमिटेड टू सप्लाई ऑफ वाटर टू द एग्रीकल्चर और फार्म। इरिगेशन इंजीनियरिंग यानी यह सिर्फ खेतों को पानी देना अपने क्रॉप्स के लिए ये नहीं है, तो वो डैम कंस्ट्रक्ट करना रिवर के ऊपर में, उसमें फ्लड कंट्रोल भी आ गया, उसमें हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन भी आ गई, और इसके साथ में एक एडिशनल वर्क भी हमें करना है कि जैसे बहुत बार ओवर इरिगेशन जब होता है, जब खेतों को ज्यादा पानी दिया जाता है, उसमें दलदल जैसा होता है जिसको वाटर लॉक्ड एरिया करके बोलते हैं, तो वो वाटर लॉक्ड एरिया को भी रिहैबिलिटेट करना, उसको रिक्लेम करना, उसका ड्रेनेज करना और फिर से उसको खेती जैसा बनाना, उसको बोलेंगे हम इट इज ऑल्सो जॉब ऑफ द इरिगेशन इंजीनियर। सो द नेसेसिटी एंड इम्पोर्टेंस ऑफ इरिगेशन इंजीनियरिंग बहुत बार ये एग्जाम में पूछा भी जाता है, हम फिर से कल से देखेंगे क्यों क्या जरूरी है भाई आर्टिफिशियल सप्लाई ऑफ वाटर टू द फार्म्स फॉर द एग्रीकल्चर पर्पस फॉर रेजिंग द क्रॉप्स, क्योंकि हमारे भारत में या सभी तरफ में बरसात जो होती है वो कोई यूनिफॉर्म नहीं होती है, कभी ज्यादा होती है कभी कम होती है, तो जब ज्यादा बरसात होती है तब वो डैम में पानी स्टोर करना, और जब भी बरसात कम होती है कहीं तो भी एक आधे पैच में कम होती है, एक आधे एरिया में, एक आधे ड्यूरेशन में कम होती है, या एक आधे बार आफ्टर द रेनी सीजन, बरसात का सीजन होने के बाद में जो जो बाकी दो सीजन है दैट इज विंटर एंड द समर, तो उसमें खेतों को पानी सप्लाई करना, दैट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ इरीगेशन इंजीनियरिंग। सो देयर फोर वेन द लेस रेनफॉल इज देयर एट दैट टाइम सप्लाई ऑफ वाटर, नॉन यूनिफॉर्म रेनफॉल तब सप्लाई ऑफ वाटर, ग्रोइंग नंबर एंड वेराइटी ऑफ क्रॉप्स, यदि हम बरसात के ऊपर डिपेंड है तो हम एक ही खेत कर ले, एक ही क्रॉप ले सकते हैं,
लेकिन हमारे पास में आर्टिफिशियल सप्लाई है, डैम है, रिजर्वायर है, तो हम बहुत सारे क्रॉप्स ले सकते हैं। सो कंट्रोल्ड वाटर सप्लाई सिस्टम, खेतों को हम कंट्रोल्ड वाटर सप्लाई कर सकते हैं, 12 महीने हम क्रॉप ले सकते हैं, ग्रोइंग पेरिनियल क्रॉप्स। कमर्शियल क्रॉप्स रिक्वायरिंग मोर वाटर, जैसे कि कहीं ग्रेप्स है, कहीं आपके एप्पल्स है, या और जो भी जो हमें, या शुगर केन है, तो वो ये सब हम इरिगेशन हमारे पास में है, या हमारे पास में डैम है, तो हम ये सब कर सकते हैं। एंड देयर फॉर बेनिफिट्स ऑफ द इरिगेशन आर नेसेसिटी, हमने देखा अभी अभी बेनिफिट्स, दैट इज इंक्रीज इन क्रॉप यील्ड, क्रॉप यील्ड बहुत बढ़ेगा, प्रोटेक्शन फ्रॉम फैमिन, यानी जो अकाल जिसको बोलते हैं, फैमिन यानी अकाल, दुष्काल जिसको बोलते हैं, सो प्रोटेक्शन फ्रॉम फैमिन यानी अकाल से हम बचेंगे, यानी हमारे यहाँ खेती हम बचा पाएंगे, कल्टीवेशन ऑफ सुपीरियर क्रॉप्स, अच्छे प्रकार के क्रॉप्स हम ले सकेंगे जब हमारे पास में गारंटेड वाटर सप्लाई है। तो एलिमिनेशन ऑफ मिक्स्ड क्रॉपिंग, अभी हमें क्या करना पड़ता है कि बहुत बार हमारे एरिया के कुछ, अभी आज तो सिर्फ 11 ही लड़के हैं, क्यों इतनी कम संख्या है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो बहुत सारे लड़के अपने इसमें, उनकी घर की खेती होगी, या हमारे कश्मीर में है वहां पे भी उनकी खेती होगी, तो हम क्या करते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग करते हैं हमारे विदर्भ में, महाराष्ट्र में स्पेसिफिकली, कि वो बरसात में वो उसमें सोयाबीन लगाते हैं, उसमें तुअर लगाते हैं, अरहर दाल जिसको बोलते हैं, कहीं उसमें कॉटन लगाते हैं, कपास लगाते हैं, कहीं जवार लगाते हैं, एक साथ दो चार क्रॉपिंग लगा देते हैं, उसको मिक्स क्रॉपिंग बोलते हैं। तो वो इसलिए लगाते हैं कि एक आधे बार समझो कॉटन का फेल्योर हो गया तो कम से कम तुअर में पैसा मिलेगा, वो फेल हो गया तो कहीं तो भी सोयाबीन में मिलेगा। तो यदि हमारे पास में गारंटेड वाटर सप्लाई है तो हम मिक्स क्रॉपिंग अवॉइड कर सकते हैं, एक ही क्रॉप लेंगे, सो इससे इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी, हाइड्रो पावर जनरेशन भी कर सकते हैं, करते ही है, और इसके साथ में हम डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल वाटर सप्लाई, यानी हमने यदि डैम कंस्ट्रक्ट किया तो हम गांवों को पानी पिलाते हैं पीने का, और इंडस्ट्री को भी देते हैं, सो दीज आर ऑल द बेनिफिट्स ऑफ द इरिगेशन। सो वी हैव सीन दी, अभी देखो इतना लेट कोई तो भी आया है, अपना फ्रेंड आस्था गजबीये है, ठीक है, अब वो भी गायब हो गई एकदम, पहले ज्वाइन हुई और फिर अभी एंट्री करते वक्त कहीं तो भी चली गई, ठीक है, फिर से हम अपना स्लाइड चालू करते हैं। अब इसके कुछ इल इफेक्ट्स भी है, यानी इरिगेशन के इतने बड़े फायदे बहुत ज्यादा है, 100 फायदे हैं तो 3 ही बैड इफेक्ट है, जिसको इल इफेक्ट करके बोलते हैं, वो है कि एक्सेस इरिगेशन, यानी जरूरी नहीं उतना ज्यादा यदि हमने खेतों को पानी दिया, और अनसाइंटिफिक यानी एग्रीकल्चर के रूल्स, या जितना किसी क्रॉप को किसी प्लांट को पानी की जरूरत है उससे ज्यादा यदि पानी हमने दिया, तो उसके कारण क्या हो सकता है, एक तो मॉस्किटो बहुत होंगे वो एरिया में, मच्छर बहुत होंगे, आपको मालूम है मच्छरों से और क्या तकलीफ हो सकती है, वाटर लॉगिंग होगा, अभी मैंने आपको बताया जो दलदल जिसको बोलते हैं, कीचड़ हो जाएगा, बहुत ज्यादा पानी, वाटर टेबल बढ़ेगी, तो वाटर लॉगिंग होगा, और वाटर लॉगिंग होगा तो हम क्रॉप नहीं ले सकेंगे, और डैम क्लाइमेट यानी वहां पे मॉइस्चर बहुत ज्यादा रहेगा, तो डैम क्लाइमेट के कारण बाकी जो हेल्थ प्रॉब्लम है, अस्थमा है और ये है, तो वो हो गए। तो ठीक है, अभी थोड़े हम फास्ट आगे निकलते हैं, हमारा हमारा 6 भी यूनिट डिस्कस करना है, बाद में टाइप्स ऑफ इरिगेशन हमको पढ़ना है कि हाउ द इरिगेशन इज कैरिड आउट, देयर आर टाइप्स बोलेंगे, तो पेरेनियल इरिगेशन, इनंडेशन इरिगेशन करके 12 महीने, और दूसरा एक है इनंडेशन, यानी हमारे पास में जैसे कश्मीर वगैरह जैसे एरिया है, हिल एरिया, जहाँ पे पानी 12 महीने रिवर को रहता है, तो वो डायरेक्ट हम उसके ऊपर बैरेजेस बांध के वो पानी खेतों में ला सकते हैं, उसे इनंडेशन इरिगेशन बोलते हैं। उसमें उसके ही कुछ टाइप है, डायरेक्ट इरिगेशन, स्टोरेज, कंबाइंड स्टोरेज एंड डायवर्शन, सो दीज आर दी वेरियस टाइप्स ऑफ द इरिगेशन विल बी लर्निंग इन अवर फर्स्ट यूनिट। नेक्स्ट इज द मेथड्स ऑफ इरिगेशन, हाउ दिस इरिगेशन इज कैरिड आउट, खेतों में पानी कैसे दिया जाता है, बहुत डिफरेंट मेथड्स है, वाइल्ड फ्लडिंग,
देन फरो मेथड, कंटूर मेथड, फ्री फ्लडिंग, कंटूर, बॉर्डर स्ट्रीप, चेक्स, बेसिन्स एक्सेट्रा, स्प्रिंकलर इरिगेशन, यू ऑल नो दी ड्रिप इरिगेशन, दीज आर ऑल दी मेथड्स ऑफ इरिगेशन। यानी डायरेक्ट खेतों में पानी देना, पानी का इकोनॉमिकल यूज करने के लिए स्प्रिंकलर इरिगेशन करना, जैसे हमारे कॉलेज में है स्प्रिंकलर्स, या ड्रिप इरिगेशन भी कर सकते हैं, उसमें पानी की बहुत बचत होती है। सो दीज आर ऑल द टाइप्स ऑफ द मेथड्स विच वी विल बी लर्निंग इन आवर यूनिट नंबर 1, ड्रिप इरिगेशन एक्सेट्रा, विच विल बी स्टार्टिंग डे आफ्टर और टुमारो। देन द नेक्स्ट और सेकेंड हाफ ऑफ द यूनिट इज क्रॉप वाटर रिक्वायरमेंट, सो वेर इन वील बी लर्निंग अबाउट हाउ मच वाटर एर हाउ वॉट क्वान्टिटी ऑफ वाटर इज अवेलेबल इन टू द सॉइल, जमीन में कौन सा पानी खेतों के लिए उपलब्ध है, तो उसको सॉइल वाटर करके बोलते हैं। तो वेरियस टाइप, वो भी कोई थोड़ा सा सुनने में पहले थोड़ा ये लग सकता है, लेकिन वो नॉर्मल प्रोसेस है ना। जमीन के ऊपर पानी गिरने के बाद वो पानी परकोलेट होता है, आप हाइड्रोलॉजी में पढ़े ही हो, जिसको इनफिल्ट्रेशन करके बोलते हैं, जमीन में पानी परकोलेट होता है। तो वो जो परकोलेट पानी होता है, वो परकोलेटेड वाटर इज यूज बाय द प्लांट्स फॉर इट्स ग्रोथ। सो वो वाटर को फिर से थोड़ा अपने इरिगेशन इंजीनियरिंग के हिसाब से उसको हमने डिवाइड किया है, वेरियस टाइप्स ऑफ द वाटर, ग्रेविटेशनल वाटर, हाइग्रोस्कोपिक वाटर, कैपिलरी वाटर वगैरह, और वो हम ये यूनिट में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हमें क्रॉप के लिए कितना पानी लगता है, कहाँ से अवेलेबल है, वो समझना है। ठीक है, इसमें कुछ और कॉन्सेप्ट्स है, रूट जोन है, विल्टिंग है, विल्टिंग पॉइंट है, सेचुरेशन कैपेसिटी है, फील्ड कैपेसिटी है, आप पढ़े भी है, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट एक्सेट्रा, दैट विल बी लर्निंग, टेम्पररी विल्टिंग पॉइंट, यानी अगेन परसेंटेज ऑफ द वाटर अवेलेबल, विल्टिंग यानी प्लांट का मुरझाना, विल्टिंग यानी मुरझाना, यानी जब खेतों में या हमारे प्लांट के लिए पानी कम रहता है तो वो प्लांट मुरझाना चालू हो जाता है, और बहुत ज्यादा देर मुरझाते हुए रहा तो वो प्लांट बाद में मर जाता है। तो उसको जब दैट क्वांटिटी ऑफ वाटर विच इज अवेलेबल और विच कैन बी सप्लाइड आफ्टर द विल्टिंग ऑफ द प्लांट एंड देन अगेन प्लांट रिवाइव्स और अगेन बच जाता है वो, तो उसको टेम्पररी विल्टिंग बोलते हैं, और अल्टीमेट विल्टिंग यानी उसके बाद में पानी भी दिया तो भी झाड़ पूरा मुरझा जाता है। इसी संबंध में हमें कुछ क्रॉप वाटर रिक्वायरमेंट के इसमें ग्रॉस कमांड एरिया, कल्चरेबल कमांड एरिया, ये कुछ टर्म समझना है, क्रॉप पीरियड वगैरह, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट, पैलियो, ये सब के ऊपर में डेल्टा, आउटलेट फैक्टर्स, ओके, ये ऑल दिस थिंग्स वी विल बी लर्निंग, इंपॉर्टेंस ऑफ द वाटर, इरिगेशन वाटर की क्वालिटी क्या रहना चाहिए, उसके क्या नॉर्म्स है, उसके क्या पैरामीटर्स है, ये सब हम यूनिट नंबर ड्यूटी डेल्टा वगैरह अगेन वॉल्यूम में है, क्वांटिटी ऑफ वाटर। फिर यूनिट नंबर 2 के ऊपर हम चलते हैं, जिसमें अभी हम धीरे धीरे सब्जेक्ट के डेप्थ में अंदर जा रहे हैं, कि जिसमें रिजर्वायर प्लानिंग है, रिजर्वायर है ना डैम, सो रिजर्वायर प्लानिंग, उसके लिए इन्वेस्टिगेशन क्या करना पड़ता है, रिजर्वायर बांधने के बाद में उसमें फ्लड का पानी आता है, तो फ्लड के पानी के साथ में कुछ सिल्ट आ जाती है, जिसको रिजर्वायर सेडिमेंटेशन करके करते हैं कहते हैं, डैम्स, वेरियस टाइप्स ऑफ द डैम्स, दैट विल बी लर्निंग, ये सिलेबस है उसका, ये यूनिट नंबर 2 का। ठीक है, वेरियस जिसमें रिजर्वायर प्लानिंग, डैम, डैम के कुछ कंपोनेंट्स, दिस विल बी लर्निंग इन आवर यूनिट नंबर 2, फॉर प्लानिंग ऑफ द रिजर्वायर व्हिच पॉइंट्स आर रिक्वायर्ड टू बी टेकन केयर ऑफ, ऑल दिस थिंग्स विल बी वेरियस टाइप्स ऑफ द पर्पजेस ऑफ द डैम, फ्लड कंट्रोल, वाटर सप्लाई, इरिगेशन, हाइड्रो इलेक्ट्रिक, फिशरीज, रिक्रिएशन, है ना, आजकल डैम के पास में घूमने के लिए लोग जाते हैं, रिक्रिएशन एमिनिटीज बोलते हैं, तो इसके लिए हमें क्या क्या प्लानिंग करना पड़ता है, मेट्रोलॉजिकल एंड हाइड्रोलॉजिकल डाटा, वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट के लिए क्या चाहिए, इरिगेशन प्रोजेक्ट, हाइड्रो पावर, डाटा ऑन फ्लोरा एंड फाउना, ये डैम है एक आधा, डैम का ये क्रॉस सेक्शन है, ये क्रॉस सेक्शन में डैम के हर कौन से कंट्रोलिंग लेवल्स है, वो सब हम यूनिट नंबर 2 में समझेंगे।
या ऐसा ही एक मल्टीपर्पज डैम का मैं आपको ये बता रहा हूँ फिर से. दिस इज द फोटोग्राफ ऑफ द डैम, वेरियस टाइप्स ऑफ द डैम, क्लासिफिकेशन ऑफ द डैम, जिसमें क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू यूज, अकॉर्डिंग टू हाइड्रोलिक डिजाइन, अकॉर्डिंग टू मटेरियल यूज, ये हमें टाइप सीखना है. लेकिन सभी इसमें कॉमन टाइप वही है, भले ही ये क्लासिफिकेशन अलग अलग है, लेकिन ग्रेविटी डैम, अर्दन डैम, आर्च डैम, रॉक फिल डैम, वियर्स, बराजेस, कंपोनेंट, स्पिलवेज एक्सेट्रा, दैट कॉमन टाइप विल बी लर्निंग. ठीक है, ये जैसे स्टोरेज डैम है, भले ही उसके यूजेस अलग अलग है, लेकिन द बेसिक डैम्स आर द सेम. ठीक है, डायवर्शन डैम, वेरियस टाइप्स ऑफ द डैम्स आर देयर, दीज आर द कंपोनेंट्स, इसको स्पिलवे करके बोलते हैं. सो दैट विल बी लर्निंग इन आवर यूनिट नंबर 2. मटेरियल यूज जो कर रहे हैं डैम कंस्ट्रक्ट करने के लिए, वैसे मैसनरी डैम, कॉन्क्रीट डैम, अर्दन डैम, रॉक फिल डैम, टिम्बर डैम, स्टील डैम, वेरियस टाइप्स ऑफ द डैम्स आर देयर, जिसको बेस्ड ऑन रिजिडिटी बोलते हैं. तो उस टाइप से हम सेकंड यूनिट में पढ़ते जाएंगे और उसका समझ लेंगे कि व्हाट आर द ग्रेविटी डैम क्या है, अर्दन डैम क्या है, ये हम ओवरऑल ये यूनिट नंबर 2 में समझ लेंगे. ठीक है, फिर अभी यूनिट नंबर 3 अगेन फिर से, और हम डैम्स के डिटेल में जाते हैं, जिसमें जो इम्पोर्टेंट जो ये है, टू टाइप्स ऑफ द डैम, दैट इज द ग्रेविटी डैम एंड द अर्दन डैम, दैट विल बी लर्निंग इन आवर यूनिट नंबर 3. फिर से इसके कंपोनेंट्स ऑफ दिस ग्रेविटी टाइप्स डैम, ग्रेविटी डैम यानी जो कॉन्क्रीट और मैसनरी पत्थर के जो डैम बनते हैं उसको ग्रेविटी डैम बोलते हैं, और अर्दन डैम यानी माटी का जो डैम बनता है उसको अर्दन डैम करके बोलते हैं. बहुत सिंपल है, और डिटेल में हम समझते जाएंगे. तो ये ग्रेविटी डैम के बारे में थोड़े से इसका डिजाइन, कुछ नॉमिनल, बहुत आपको डिटेल में नहीं है, थोड़ा ही प्रोफाइल ऑफ द ग्रेविटी डैम, थियोरेटिकल लो एंड हाई डैम, गैलरीज, कंपोनेंट्स ऑफ द डैम, और उसी प्रकार से अर्दन डैम, इट्स कंपोनेंट्स एंड सम डिजाइन पार्ट्स, वो हमें ये यूनिट नंबर 2 में है, 3 में है सॉरी. अभी हम यूनिट नंबर 4 की तरफ जाते हैं. इसमें डैम के कुछ कंपोनेंट, जैसे स्पिलवेज है, और ग्रेविटी डैम है या अर्दन डैम है, दोनों में स्पिलवे देना पड़ता है. स्पिलवे इज नथिंग बट द सेफ्टी वॉल्व ऑफ द डैम, सेफ्टी वॉल्व, आई एम यूजिंग द वर्ड सेफ्टी वॉल्व, जैसे कुकर का सेफ्टी वॉल्व रहता है कि कुकर ब्लास्ट ना हो, इसलिए कुकर का सेफ्टी वॉल्व रहता है. तो वैसे ही डैम फूटे ना, द डैम शुड नॉट बर्स्ट, द डैम शुड नॉट गेट डैमेज्ड बिकॉज द फ्लड वाटर इज एंटरिंग इन टू द डैम. सो देयर आर सर्टन वॉल्स, मीन्स स्पिलवेज, विच अलाउ द एक्सेस वाटर फ्रॉम द डैम, फ्लड वाटर फ्रॉम द डैम, to spill, to come out of the dam. So the safest, because the water in huge quantity, in huge velocity, are coming out of the dam. Therefore, the safety or the precaution is to be taken. तो वो हमें वो देखना है, उसको spillways structures बोलते हैं. वो हम ये unit number 4 में पढ़ेंगे. और diversion headwork, यानी जैसे बहुत बार क्या होता है कि 12 महीने बहने वाली नदी रहती है, बहुत सारी हमारी नॉर्दर्न हिमालय से जो रिवर निकलती है वो 12 महीने बहने वाली रहती है. तो उसमें बड़े डैम कंस्ट्रक्ट करने की बजाय छोटे छोटे हेडवर्क, जिसको डायवर्शन हेडवर्क या बैरेजेस बोलते हैं, आपने आपके एरिया में बैरेजेस वर्ड यूज करते हुए देखा होगा. तो वो बैरेजेस कुछ पार्ट हमें, जिसको डायवर्शन हेडवर्क करके बोलते हैं, ये यूनिट वो नंबर 4 में हमें पढ़ना है. वेरियस टाइप्स ऑफ द स्पिलवेज, दिस इज यूनिट नंबर 4 का सिलेबस. दिस इज द फोटोग्राफ ऑफ द डैम, एंड दिस पार्ट ऑन द राइट साइड इज कॉल्ड एज द स्पिलवे, थ्रू विच द वाटर फ्रॉम द डैम कम्स आउट. ओके, एक्सेस वाटर, जो ज्यादा का फ्लड वाटर है, दैट इज कमिंग आउट. सो पैसेजेस कंस्ट्रक्टेड आइदर विद इन ऑफ द डैम और ऑन द पेरीफेरी ऑफ द रिजर्वायर टू सेफली पास the excess water, the flood water from the river during floods are called as the spillways. ये जैसे आपको दिख रहा होगा फोटोग्राफ में, these are nothing but the spillways. This you have seen, all this you have seen somewhere or other during your site visit, या आपने आते जाते कहीं तो भी डैम दिखता है. तो ये स्पिलवे हर डैम में रहता ही है,
ये हमें पढ़ना है, थोड़ा इसकी थियरी वगैरह पढ़ लेना है। जैसे मैंने अभी आपको बताया, कुकर मैंने यहाँ पे बताया, द सेफ्टी वॉल ऑफ द डैम आर नथिंग बट द स्पिलवे, इट मस्ट बी हाइड्रोलिकली एडिक्वेट एंड स्ट्रक्चरली सेफ। हाइड्रोलिकली एडिक्वेट यानी उसके ऊपर से वो फ्लड वाटर उसने एकोमोडेट करना चाहिए, इट शुड पास दैट फ्लड वाटर, और एट द सेम टाइम इतना बड़ा पानी जब उसके ऊपर से जाता है तो स्ट्रक्चरली सेफ भी रहना चाहिए, गिरना नहीं चाहिए, टूटना नहीं, क्योंकि डैम के नीचे में बहुत सारे बड़े बड़े शहर रहते हैं, तो डैम की सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वेरियस टाइप्स ऑफ द स्पिलवेज विल बी लर्निंग, फ्री ओवरफ्लो, फॉल ओवरफ्लो, शूट, साइड स्पिलवे, शाफ्ट, टनेल, साइपन स्पिलवे एक्सेट्रा। ठीक है, ये वेरियस टाइप्स ऑफ द स्पिलवेज, ड्रॉप स्पिलवे है ना, ये फोटोग्राफ से आपको काफी समझते जाएगा, स्पिलवे का शेप कैसे डिसाइड करते हैं वो सब इसमें पढ़ेंगे। ओगी स्पिलवे, कंपोनेंट्स ऑफ द स्पिलवे, साइड चैनल स्पिलवे, वेरियस टाइप्स ऑफ द स्पिलवेज। ठीक है, शूट स्पिलवे, बहुत बार क्या होता है कि एक टाइप के स्पिलवे के लिए वहां की साइट कंडीशन नहीं रहती है, तो इसलिए वेरियस, जैसे बेल माउथ स्पिलवे, बहुत सुंदर स्पिलवे है ये, तो इसको बेल माउथ स्पिलवे करके बोलते हैं, तो ये भी काफी ब्यूटीफुल है। मॉर्निंग ग्लोरी भी स्पिलवे करके बोलते हैं, इसको मॉर्निंग ग्लोरी स्पिलवे करके बोलते हैं, एक मॉर्निंग ग्लोरी नाम का फूल रहता है, उस टाइप से ये दिखता है, ये डैम के अंदर में इसको कंस्ट्रक्ट करते हैं, सो इट इज ए वेरी ब्यूटीफुल। वी विल सी सम वीडियोज ऑल्सो ड्यूरिंग आवर लर्निंग। लेबरिंथ स्पिलवे करके रहता है, टू इंक्रीज द क्वांटिटी ऑफ वाटर ऑफ फ्लो, देन लेबरिंथ स्पिलवे। ठीक है, तो ऐसे कोई साइफन स्पिलवे है, बाद में ये स्पिलवे के ऊपर जो गेट्स रहते हैं वो गेट्स हम पढ़ेंगे, इन शॉर्ट पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत डिटेल में नहीं है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है ये, रेडियल गेट्स। अब हम इसके आगे में, जैसे अभी तक के हमने फर्स्ट यूनिट से लेके तो यूनिट नंबर 4 तक के थोड़ा थोड़ा इरिगेशन इंजीनियरिंग के हर कंपोनेंट को टच किया है, अभी हम थोड़े आखिरी कंपोनेंट की तरफ चलते हैं जो कैनॉल्स है, क्योंकि अभी डैम हो गया हमारा, डैम से हम पानी लेके जाएंगे नहर में, कैनॉल में, और कैनॉल से हम पानी लेके जाएंगे खेतों में, तो कैनॉल्स हम पढ़ेंगे, वेरियस टाइप्स ऑफ द कैनॉल्स पढ़ेंगे, एल्यूवियल कैनॉल, लाइंड कैनॉल, और कुछ थोड़ा सा नॉमिनल जिसके ऊपर न्यूमरिकल आते हैं, तो वो कैनॉल के डिजाइन के बारे में हम पढ़ेंगे। ये कैनॉल्स का सिलेबस है आपको, कैनॉल्स, कैनॉल्स इन एल्यूवियल सॉइल, माटी में जो कैनॉल कंस्ट्रक्ट करते हैं, और कुछ कैनॉल आजकल जो है लाइंड कैनॉल करते हैं, और आजकल तो और टेक्नोलॉजी आगे गई है कि कैनॉल के बजाय अभी पाइप से पानी लेके जा रहे हैं, ताकि लॉसेस ऑफ द वाटर ड्यू टू द इवेपोरेशन, ड्यू टू द परकोलेशन, कहीं पानी की चोरी भी होती है बहुत बार कैनॉल में से, तो ये सब ना हो तो अभी पाइप से भी पानी जाता है, तो ये सब ये यूनिट में हम पढ़ने वाले हैं। टाइप्स ऑफ कैनॉल्स, अलाइनमेंट ऑफ कैनॉल वेरी इंपॉर्टेंट, क्रॉस सेक्शन ऑफ कैनॉल, व्हाट इज द कंसेप्ट ऑफ बैलेंसिंग डेप्थ, लॉसेस इन कैनॉल, शेड्यूल ऑफ एरिया, और एल्यूवियल कैनॉल में कैनेडी की थियरी, लेसिस थियरी वगैरह, ये कैनॉल डिजाइन के बारे में, और लाइंड कैनॉल के बारे में। ये जैसे ये कैनॉल है, ये गोसीखुर्द प्रोजेक्ट का है हमारे विदर्भ का, तो ये लाइंड कैनॉल है, आपके तरफ भी ऐसे कैनॉल जरूर होंगे, द वेरियस टाइप्स ऑफ द कैनॉल विल बी ट्राइंग टू लर्न, उसकी कैनॉल अलाइनमेंट कैसी डिसाइड करते हैं वो पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ द कैनॉल्स पढ़ेंगे, कैनॉल क्रॉस सेक्शन कैसे डिसाइड करते हैं वो पढ़ेंगे, एल्यूवियल कैनॉल क्या है वो पढ़ेंगे। ठीक है, आज हम सबको लेट को भी अलाउड कर देते हैं, लेकिन कल से ये सब नहीं करेंगे हम। ठीक है, तो ये लेसीज रिजिम थियरी, कैनेडीज थियरी, उसके बाद में लॉसेस इन कैनॉल्स, इवेपोरेशन कैनॉल, ट्रांजिशन लॉसेस, सीपेज लॉसेस, ये सब कैनॉल में से होते हैं, इसलिए बाद में लाइनिंग ऑफ इरिगेशन कैनॉल ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैनॉल को अंदर से कॉन्क्रीटिंग किया जाता है, उसको लाइनिंग ऑफ कैनॉल करके बोलते हैं, तो ये लाइनिंग कैसे करते हैं, वेरियस टाइप्स ऑफ द लाइनिंग, इसमें व्हाट आर द प्रिकॉशंस टू बी टेकन, व्हाट इज द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी,
एडवांटेजेस ऑफ द लाइनिंग, डिसएडवांटेजेस ऑफ द लाइनिंग, वेरियस टाइप्स ऑफ द लाइनिंग, कॉन्क्रीट लाइनिंग, शॉर्टक्रीट लाइनिंग, प्रीकास्ट लाइनिंग, सीमेंट मॉर्टर, ब्रिक, एस्फाल्ट, सॉइल सीमेंट, क्ले पडल, सोडियम कार्बोनेट, स्टोन ब्लॉक, प्री फैब्रिकेटेड, बेंटोनाइट, रोड ऑयल लाइनिंग, वेरियस टाइप्स ऑफ द लाइनिंग वी विल ट्राई टू लर्न। लाइन कैनाल के डिजाइन के बारे में भी पढ़ेंगे, जिसके ऊपर में न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। तो वो डिजाइन ऑफ द लाइन कैनाल से हम ये यूनिट नंबर 5 में 4 में हमने पढ़ा है। अभी हमारा जो यूनिट नंबर आखिरी यूनिट में हम आ रहे हैं, यूनिट नंबर 5 में अभी तक के कैनाल के बारे में पढ़ा। यूनिट नंबर 6 इज रिगार्डिंग द वेरियस कैनाल स्ट्रक्चर्स, यानी ये कैनाल जो है ये रोड जैसा, ये किलोमीटर्स टुगेदर इसकी लेंथ रहती है। जैसे गोसीकुर्द का कैनाल है, राइट बैंक कैनाल और लेफ्ट बैंक कैनाल, ऐसे दो कैनाल रहते हैं। ये राइट बैंक कैनाल इज मोर देन 100 किलोमीटर, गोसीकुर्द प्रोजेक्ट का, है ना। आपके तरफ भी बहुत सारे डैम हो गए, और कहीं यहाँ कोयना डैम है, तुम्हारे गोदावरी के ऊपर में जायकवाड़ी प्रोजेक्ट है, और कहीं तो भी ऑल इंडिया लेवल पे टिहरी डैम है, सतलज के ऊपर डैम है। आपके भी एरिया में हर तरफ काफी डैम्स है, लॉट ऑफ द डैम्स आर देयर। तो ये डैम के ऊपर कैनाल कंस्ट्रक्ट करते हैं, कैनाल सप्लाइज द वाटर टू द फील्ड, टू द एग्रीकल्चर। तो ये कैनाल जब एक जगह से दूसरी जगह जाता है, तो ये ग्रेविटी से वाटर लेके जाता है, पानी जो बह बह के लेके जाता है, इट टेक्स द वाटर विथ ग्रेविटी, सो इट फॉलोज द ग्राउंड। वो जमीन के ऊपर से बहता है, तो उस वो रोड को क्रॉस करता है, वो नदी को क्रॉस करता है, वो रेलवे लाइन को क्रॉस करता है ना। तो उसके ऊपर बहुत सारे कैनाल का पानी उसके ऊपर से ले जाना है, हमें रोड के ऊपर से ले जाना है, या रोड के नीचे से ले जाना है, नदी के ऊपर से ले जाना है या नदी के नीचे से ले जाना है, रेलवे के ऊपर से ले जाना है या रेलवे लाइन के नीचे से ले जाना है। तो ये सब इसके लिए हमें कुछ स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करने पड़ेंगे। इसके अलावा कैनाल में से पानी ले जाते वक्त कैनाल के सब कैनाल को पानी सप्लाई करना है, कहीं कैनाल का ग्राउंड लेवल चेंज होता है तो उसके ऊपर कुछ स्ट्रक्चर्स। तो ऐसे बहुत सारे जो कैनाल के स्ट्रक्चर है, ये हम हमारे यूनिट नंबर 6 में पढ़ेंगे, जिसमें क्रॉस ड्रेनेज वर्क, सीडी वर्क, यानी क्रॉस ड्रेनेज वर्क, यानी जैसे नदी या नाले के ऊपर से कैनाल जाता है तो उसको सीडी वर्क करके बोलते हैं, और बाद में वाटर लॉगिंग और लैंड ड्रेनेज वर्क, ये हम यूनिट नंबर 6 में पढ़ेंगे। सो कैनाल स्ट्रक्चर्स, कैनाल रेगुलेशन वर्क्स, उसके पर्पजेस क्या है, कैनाल रेगुलेशन यानी कैनाल का वाटर फ्लो कंट्रोल करने के लिए कैनाल के ऊपर के स्ट्रक्चर्स, जैसे उसके ऊपर में कुछ गेट्स प्रोवाइड, हेड रेगुलेटर करके बोलते हैं, क्रॉस रेगुलेटर करके बोलते हैं, कैनाल एस्केप्स रहते हैं, कैनाल फॉल्स रहते हैं, कैनाल आउटलेट्स रहते हैं। सो ऑल दीज स्ट्रक्चर्स इन शॉर्ट, बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना है हमें, लेकिन थोड़ा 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 सब मालूम करना है ना, ठीक है। सेमिस्टर में एकाधे बार हमें यदि अपॉर्चुनिटी मिली, ये कोरोना के इसमें से कम हो गया, एट द टाइम ऑफ मे बी जून जुलाई अगस्त, सो वी विल विजिट वन ऑफ द डैम साइट नियर बाय आवर कॉलेज, रामा डैम जाएंगे, और वहाँ के डैम भी हम देखेंगे, डैम के कंपोनेंट समझ लेंगे, कैनॉल्स भी देखेंगे, कैनॉल के ऊपर के जो स्ट्रक्चर हम पढ़ रहे हैं वो वी विल सी ऑल द स्ट्रक्चर्स, एंड वी विल एक पूरे दिन की नहीं तो 2 दिन की हम साइट विजिट करके हम ये करेंगे, ठीक है। या हम अभी जो पढ़ रहे हैं, समझो अभी 1 महीने 2 महीने में कोरोना नहीं हुआ कंट्रोल, तो आप भी इधर उधर न जाते हुए आपके एरिया के पास में एकाधा डैम है, एकाधा बड़ा डैम है, छोटा डैम है, तो सेफ्टी लेते हुए, प्रिकॉशन लेते हुए आप आते जाते देख सकते हैं, लेकिन पर्पजली उसके लिए मत जाइए, इजीली देख सकते हैं तो देखिए, नहीं तो हम तो 100% हमारे यहाँ से साइट विजिट लेंगे। तो ये कैनाल स्ट्रक्चर्स के बारे में हो गया, बाद में सीडी वर्क्स, क्रॉस ड्रेनेज वर्क मैंने बताया, ड्रेनेज यानी नदी या नाला, तो जब कैनाल एकाधे ड्रेनेज के ऊपर से जाता है तो उसको सीडी वर्क बोलते हैं। तो उसमें से पर्पजेस ऑफ द वन ऑफ द नंबर ऑफ द सीडी वर्क्स विल बी ट्राइंग टू लर्न आर एक्वाडक्ट्स, साइफन एक्वाडक्ट्स, सुपर पैसेजेस, कैनाल साइफन, इनलेट एंड लेवल क्रॉसिंग।
So we will try to learn the purposes of all these structures, their structural details, their importance, all these things, and their sketches that we'll be learning. And then last part is water logging and land drainage. We have seen due to the excess irrigation, the water gets logged. There is formation of the mud. There is formation of the saturated soil, which is harmful for the plants. Plant ke root ko bahut pani ki bhi zarurat nahi rehti hai. Usko sirf uske jeene ke liye that much water required for its liveness, for its life. Excess water keeps those roots in water and slowly it starts deteriorating. तो वो जो ज्यादा का पानी खेतों में रहता है उसको वाटर लॉगिंग बोलते हैं. तो ये वाटर लॉगिंग हम समझ लेंगे, कॉजेस ऑफ द वाटर लॉगिंग एंड द प्रिवेंटिंग प्रिवेंटिव मेजर्स. उसमें से लैंड ड्रेनेज करके एक प्रिवेंटिव मेजर है, वो सब हम यूनिट नंबर 6 में समझ समझते जाएंगे. सो दिस इज ऑल द कैनाल, दिस आर ऑल द कैनाल सीडी वर्क्स, क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स एंड द कैनाल स्ट्रक्चर्स लाइक द ब्रिजेस एक्सेट्रा. These are the photo sketch of the head regulator, cross regulator. In detail, you will learn in your unit number 6. Canal drops, canal falls, some CD works like the pipe structure, pipe culvert, like the siphons, like the super passage. Okay. All this we will try to learn in our unit number 6. Then the water logging and canal lining, effects of the water logging. So an agriculture land is said to be waterlogged when its productivity or fertility is affected by high water table. जमीन में पानी percolate होता है, आप सबने पढ़ा है hydrology में, infiltration करके बोलते हैं. After that water percolates into the soil, it occupies the voids in the soil as well as it flows downwards due to the gravity. And as it reaches the groundwater table, वो जब groundwater table को पानी जाता है, तो slowly the groundwater table rises above. Groundwater table धीरे धीरे ऊपर में आता है. And when it reaches into the uppermost crust of the soil, soil के ऊपर का जो 2 या 3 meter का patch है, उसमें जब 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 वो ग्राउंड वाटर टेबल आता है, जमीन के अंदर का पानी ऊपर में आता है, तो कैपिलरी एक्शन से ऊपर के वॉइड्स में भी पानी खींचा चला जाता है और उसको बोलते हैं वाटर लॉगिंग. एंड दैट इज वेरी हार्मफुल फॉर द प्लांट्स, फॉर इट्स ग्रोथ. सो इफेक्ट्स ऑफ द वाटर लॉगिंग, इनहैबिटेटिंग एक्टिविटी ऑफ सॉइल बैक्टीरिया, सॉइल में जो बैक्टीरियाज है वो उसमें बढ़ते जाते हैं जो प्लांट्स के लिए घातक होते हैं. डिक्रीज इन अवेलेबिलिटी ऑफ द कैपिलरी वाटर, कैपिलरी में जो पानी रहना चाहिए वो कम होता है, लेकिन सॉइल पोर्स में पानी बढ़ता है, दैट इज बैड. ठीक है, फॉल इन सॉइल टेम्परेचर, सॉइल टेम्परेचर का ठंडा हो जाता है एंड विच इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर द प्लांट ग्रोथ. डिफेक्टिव एयर सर्क्यूलेशन, राइज ऑफ द सॉल्ट, सॉल्ट बढ़ता है सॉइल में का. डिले इन कल्टीवेशन ऑपरेशंस, ग्रोथ ऑफ द वाइल्ड फ्लोरा, घास वगैरह बाकी सब बढ़ते जाता है. एडवर्स इफेक्ट ऑन कम्युनिटी हेल्थ, और इसके कारण मॉस्किटो वगैरह भी बढ़ते जाते हैं और कम्युनिटी हेल्थ के लिए डेंजरस है. तो कॉजेस ऑफ द वाटर लॉगिंग, इनएडिक्वेट सरफेस ड्रेनेज, सीपेज, ओवर इरीगेशन एक्सेट्रा, ऑल दिस विल बी ट्राइंग टू लर्न कॉजेस ऑफ वाटर लॉगिंग. And in our next part, remedial measures, what precautions should be taken to remove the water logging, that we'll be learning in our this unit number 6 last part. Some of the photographs of the canal you can see. Canal lining ke pehle canal ka benching kiya jata hai, canal earth se banane ke baad mein usse aisa dressing kiya jata hai, that I will be canal ke earth ka compaction kiya jata hai. Aapne सॉइल मैकेनिक्स या जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग में कॉम्पैक्शन, कंसोलिडेशन, सैंड रिप्लेसमेंट मेथड, कोर कटर मेथड वगैरह सब पढ़ा है, वो नहीं है इसमें. लेकिन सॉइल का कॉम्पैक्शन डैम के लिए, कैनाल के लिए कैसा किया जाता है, अर्दन डैम का, वो कुछ फोटोग्राफ्स है.
देन कैनाल लाइनिंग के फोटोग्राफ है, जैसे कैनाल पहले सॉइल से बनाया गया, फिर उसको ड्रेसिंग करके कैनाल का कॉन्क्रीटिंग किया जाता है। फिर से मैं बोलता हूँ कि एक आधे हमें यदि समय मिलता है तो ऐसे एक आधे कंस्ट्रक्शन साइट पे भी हम विजिट करेंगे, जहाँ पे डैम का बांध काम चालू होगा, कैनाल लाइनिंग का बांध काम चालू होगा। दैट ऑल वी विल बी ट्राइंग टू लर्न और वी विल ट्राइंग टू विजुअलाइज इन अवर दिस यूनिट नंबर 6 एंड एज वेल एज इन अवर साइट विजिट। यू कैन सी दिस, दीज आर ऑल द फोटोग्राफ्स टेकन बाय मी ड्यूरिंग माई सर्विस इन इरीगेशन डिपार्टमेंट। दिस इज द कैनाल लाइनिंग ऑफ गोसेखुर्द राइट बैंक कैनाल। गोसेखुर्द का जो राइट बैंक कैनाल है, आप लोगों में से बहुत सारे लोग, कुछ बच्चे पौनी में पौनी गए होंगे, पौनी देखा होगा, नागभीड़, ब्रह्मपुरी, आसोला मेंढा तक के, तो ये कैनाल उतने दूर तक जाता है। गोसेखुर्द प्रोजेक्ट से लेके जो पौनी के पास में है, गोसेखुर्द में, वहां से लेके था आसोला मेंढा डैम तक जाता है। तो वो रोड में काफी जगह पे ये कैनाल आपको क्रॉसिंग होंगे, तो वो गोसेखुर्द राइट बैंक कैनाल है। तो यहाँ पे आज हम रुकते हैं, ठीक है, और नेक्स्ट टाइम वी विल